जय जगन्नाथ पुणी एक लघुचाप को लेकिन बर्तमान जहाँ किसी बड़ लेटेस्ट अपडेट आसूँ आम आईएमडी भारतीय पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तरफ आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र भुवनेश्वर तरफ आसंता 2 दिन मध्य आउ एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि हे जहाँकि धीरे धीरे अधिक घनीभूत होता भी एक लघुचाप रूप नबार यथेष अधिक मात्रा संभावना रही। लघुचाप रूप नेला माने आम ओडिशार अधारू अधिक जिला मानकरे पुणी लगाण वर्षा प्रबल वर्षा अति प्रबल वर्षा लागिक रहिबो। किछि जिला मानकरे वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी वज्रपात ता सहित झड़ वर्षार संभावना रही। तामाने पवन बेग 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर बहिबो। किछि स्थान मानकरे 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बेग रहिबार मध्ये यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही। आ सबुठ बड़ कथा कि आईएमडी डीजी डॉक्टर मृत्युंजय महापात्र जहाँ किछि सूचना दैछंती कि आगकू बात्या विपद को एड़ाई दिया जाई न पारे। आगकू जेहेतु यही सेप्टेम्बर मास शेष सुधा लानिना एक्टिव हो लानिना सक्रिय प्रभाव में बंगोपसागर में बड़ बात्यार आशंका रही। तो प्रकृत में आज आम जाना आसुवा लघुचाप प्रभाव में कौ जिला मानक केते प्रबल वर्षा पड़ो कौ जिला मानक लगाण वर्षा प्रबल वर्षा अति प्रबल वर्षा लागिक रही संभावना रही। सहित लानिना प्रभाव में जो बड़ बात्यार आशंका रही केबे सुधा बात्या सृष्टि हो पारे आम ओडिशा उपर बात्या विपद केते अधिक अच्छी ए सबको जानापी निश्चित भिडियो को शेष जाए देखा सहित एवं ही मनक भिडियो को समस्ते गोटे गोटे लाइक कर दिंतु। डेरी नक आरंभ करवा कौन एवं भी जहाँ किसी बड़ लेटेस्ट अपडेट आसूँ आम आईएमडी भारतीय पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तरफ आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र भुवनेश्वर तरफ आसंता 2 दिन मध्य आउ एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि हे जहाँकि धीरे धीरे अधिक घनीभूत होता भी एक लघुचाप रूप नबार यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही। लघुचाप रूप नेला माने वर्षार परिमाण बढ़िबो वर्षार विस्तृति मध्य बढ़िबो। वर्तमान जो लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछि एहार फलस्वरूप आम ओडिशा रे आज और आसंता काली 2 दिन विभिन्न जिला मानकरे बिजुली घड़घड़ी वज्रपात सहित कौटी स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा कौटी प्रबल वर्षार मध्य संभावना रही। जानिक रखु जिलागुड़िक है बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गजपति गंजाम सहित अनुगुल ढेंकानाल कंधमाल कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा बौद्ध बलांगीर सोनपुर संबलपुर बरगढ़ देवगढ़ झारसुगुड़ा ए सबु जिला मानकरे बिजुली घड़घड़ी वज्रपात सहित कौटी स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा कौटी प्रबल वर्षा स्थाने स्थाने अति प्रबल वर्षार मध्य संभावना रही। सारा राज्य में पाग मेघुआ करने सहित मझे मझे बिजुली घड़घड़ी वज्रपात सहित वर्षा पड़ार यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही। आउ एमती वेदर कंडीशन आगामी 2 दिन पर्यंत लागिक रहिबो। परे 19 तारिख बेलू आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि हे जहाँकि घनीभूत होगी 20 तारिख राति कि 21 तारिख पूर्वाह्न सुधा ताहा भी एक लघुचाप रूप नबार यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही। लघुचाप रूप नेला माने पुणी 24 तारिख 25 तारिख पर्यंत प्रबल वर्षा लगाण वर्षा अति प्रबल वर्षा लागिक रहिबो जो कि कड़ा चेतावनी जारी करा जाइछि। जानिक रखु 21 22 23 प्रबल अति प्रबल वर्षा आम सारा राज्यर अधिकांश जिला मानक लागिक रहिबार यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही। से आपण मैंने निहाती सतर्क सचेतन रहिबे। ता सहित आईएमडी डीजी डॉक्टर मृत्युंजय महापात्र जहाँ किसी सूचना दौरान कि जेहेतु ए वर्ष आउ किछि दिन मध्य तामाने सेप्टेम्बर मास शेष सुधा प्रशांत महासागर रे विषुव रेखा पाखापाखि लानिना संपूर्ण मात्रा रे एक्टिव हो बर्तमान धीरे धीरे लानिना सक्रिय हवा मध्य आरंभ हो गलानी। ए लानिनार सक्रिय प्रभाव रे पुणी एक बड़ बात्यार संभावना रहुछि ए वर्ष 2025 मसीह रे बंगोपसागर रे। आउ आपण माने समस्त जेमति जानती अक्टोबर नवेम्बर डिसेम्बर मास बात्या मैक्सिमम टार्गेट आम ओडिशा को करिथाए। तो आम ओडिशा उपरे आगको बड़ बात्या आशंका रही कारण बड़ बात्या ये कहुच्छी लानिना जेहेतु सक्रिय हम आपण मैंने समस्त देखा पाते गत किछि दिन है प्रति सप्ताह गोटे 2टी लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होउछि। आउ लानिना सक्रिय है जो लघुचाप गुड़िक सृष्टि हे लानिना ताकू अधिक उग्र करेबो अधिक शक्तिशाली करेबो अधिक घनीभूत करेबो जहाद्वारा लघुचाप गुड़िक जो अवपात को जाउछि अवपात बदल ताहा गभीर अवपात रूप नहीं सामुद्रिक झड़ बा बात्यार रूप नहीं पारे कि भीषण बात्या कि अति भीषण बात्या रूप नबार यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही। अक्टोबर प्रथम सप्ताह पर एमती बात्या विपद आम ओडिशा पई आरंभ हो सबुठ बड़ कथा कि सेतेबेले जो लघुचाप सृष्टि हो ताहा बड़ बात्या करिवार यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रखी। आ ता सहित आगकू आम ओडिशा रे बात्या विपद केते अधिक रही कौ लघुचाप बात्या आड़ को जाइपे केबे सुधा बात्या सृष्टि हो पारे पर्टिकुलाली आपण मानक जिला मानक आपण मानक एरिया मानक कौन यार स्थिति रही पारे ए सबुर फास्ट और सठिक अपडेट पाइबे केमिति चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुवा घंटी ऑल कले से वीडियो मध्ये तुरंत आपण मानक पाखरे पहुंची जिवो। वीडियो भल लागथिले बहु मात्रा रे समस्त पाखको शेयर करंतु। आगको आसंता 2 दिन मध्ये पुणी एक लघुचाप सहित आसुवा बड़ बात्या पई समस्त को निश्चित सचेतन करबा सहित छोटिया लाइक वीडियो को दबा पई भूलिबेनी। जय जगन्नाथ वंदे मातरम।